हेलो दोस्तों, आज हम लोग है कुंडी प्लस्तर के लिए। देखो यहाँ पे जुड़ाई हुआ है, वो टूट गया है, उसको फिर से जुड़ाई करके प्लस्तर करना पड़ेगा। ये है 16 बाई 16 का कुंडी, देख सकते हो। ये अपना गटर लाइन है। कहने का मतलब ये किसी भी बंगलों का या किसी भी बिल्डिंग का मेन लाइन होता है, जो कुछ इस तरह से कुंडी में आके जुड़ा होता है। एक उधर से आया है जो कि उसका लाइन वहाँ पर उठ रहा है सामने, और ये एक इधर बंगला से आया है, और एक ये जो दिखता है ये जाएगा मेन कुंडी में, जो कि यहाँ पे ये गया हुआ है। वो मेन कुंडी है जो कि नगर पालिका के द्वारा डाला जाता है। ये 16 बाई 16 का कुंडी है, और ये हो चुका है माल अपना रेडी। बस जाना है और प्लस्तर करने का बचा। कुंडी का काम आप फिनिश कर देंगे। ऐसा कुंडी यहाँ पे गिरता है, बस गिरता है, देख सकते हो। पूरा इंजन जा गया है एकदम से, इसलिए बराबर गिरता है। ये कंप्लीट हो गया हमारा प्लस्तर का काम। ब्रश लगा के पूरी तरह से कंप्लीट। अब इसके ऊपर रखा जाएगा ढक्कन।